दोस्तों इस 6.1 होम थिएटर बोर्ड की कनेक्शन देख लेते हैं। यहाँ पे 12012 3 से 5 एम्पियर की ट्रांसफॉर्मर जोड़ना होगा। यहाँ पे एक आईसी दिया हुआ है, इसीलिए यहाँ पे 5 वोल्ट डीसी मिलता है जो ब्लूटूथ मॉड्यूल के साथ कनेक्ट होगा। और यहाँ पे ऑडियो इनपुट है, यहाँ पे एक 100 के पोटेंशियोमीटर जोड़ना होगा। और यहाँ पे है 6 स्पीकर का आउटपुट। ये लास्ट के 2 GND है और ये सारे स्पीकर्स के पॉजिटिव आउटपुट है। यहाँ पे एक पोटेंशियोमीटर कनेक्ट होगा बेस कंट्रोल के लिए और ऊपर का आउटपुट सबवूफर के लिए। मैं ये वाला ब्लूटूथ मॉड्यूल यूज करूंगा। दोस्तों ये बोर्ड और BT मॉड्यूल का कोई भी हार्मिंग नहीं होता है, पूरा क्लियर आवाज आती है, आपको साउंड टेस्ट में ही पता चल जाएगा। दोस्तों ये है 100 के डुअल आउटपुट पोटेंशियोमीटर। इसका लेफ्ट GND होता है, इसीलिए दोनों को मिला दिया हूँ। और राइट में इनपुट होता है और मिडिल में आउटपुट होता है। मिडिल वाले होम थिएटर की बोर्ड में कनेक्ट होगा। ये 4 एम्प का 12012 ट्रांसफार्मर है, इसे अभी कनेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों कनेक्शन पूरा हो चुका है, तो इसे अभी टेस्ट करते हैं। Play by USB drive. इस 80 वाट्स के ऊपर में गजब का पान जा रहा है। DJ Harvey